बसमान्टनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल पिर साजिद हुसैन की जानब से असलमकुम मेरा सुनने वाले देखने वालों आज का जो मैं वजीफा लेकर आया हूँ आपके सामने आपने मेरे टाइटल और थमनेर से पढ़ भी लिया होगा अंदाजा भी लगा लिया होगा कि सुर मजम्मल का ये वजीफ़ा है कि जिस घर में भी सूर्य मुजम्मल की आयात पड़ी जाए उस घर में क्या क्या करिश्मात होते हैं वजीफा बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें लाइक करें कमेंट्स करें कमेंट्स में अगर आप दुआ में आमीन भी लिख देंगे तो आपका आमीन लिखने से भी मेरा हौसला बढ़ जाएगा बहुत शुक्रिया दोस्तों सूरह मुजम्म मुबारक

पढ़ेगा अल्लाह ताला उसे दुनिया आखरत में खुश रखेगा उसका अफलास तंग दस्ती उसकी परेशानियाँ उसके हर किस्म की तकलीफ़ दूर हो जाएगी और जिस मुश्किल के लिए भी पढ़ी जाएगी वो मुश्किल आसान हो जाएगी वो मुश्किल ख़त्म हो जाएगी मेरे बहन भाइयों जैसा कि ये हजूर नबी अक्रम खातमनबी जीन सल्ला वसलम का इर्शाद ग्रामीण उनकी जबान से ये निकला हुआ एक हमारे लिए बेहतरीन वजीफा है कि जिसमें कोई शक की गुंजाइश ही नहीं क्योंकि जो बात हमारे पैगम्बर हज़रत महम्मद मुस्तफ़ा खातमनबी जी सल्ला वसम कह दें उनमें शक की गुंजाइश रह ही नहीं जाती वो बात मुकम्मल होती है अल्लाह के प्यारे में हबीब हैं वो और फिर कुरान मजीद की शुरु मजम्मर के बारे में उन्होंने जो कहा तो इसमें भी शक वाली बात नहीं सिर्फ हमने अपने अमार को सीधा करना है जो भी आपकी मुश्किल होगी वो मुश्किल आसान हो जाएगी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी रिस्क में इजाफा होगा तकलीफ़ ख़त्म हो जाएंगी बीमारों को शिफा मिल जाएगी बे औलादों को अल्लाह पकने के औलाद अता फरमाएगा बेटियों वाले बेटे वालों के नसीब अच्छे होंगे जिस तरीके से आपको वजीफ़ा बता रहा हूँ आपने बस उसी तरह ये वजीफ़ा करना है कि अगर कोई यह सूरत को सात मरतबा रोजाना पड़ेगा अगर कोई यह सूरत मुजमिल को सात मरतबा रोजाना पड़ेगा तो उसके रिस्क में अल्लाह ताला कोशाइश फरमा देंगे उसके रिस्क में इजाफा फरमा देंगे अगर कोई मसरा हल ना हो रहा हो कोई भी मसरा हो तो चालीस रोज़ बिला नागा खलवत में मतलब अकेले में चालीस मरतबा पढ़ें एक रवायत के मुताबिक जो कोई एक साल तक बाद नमाज फजर रोज़ाना ग्यारह मरतबा पढ़े करे उसके रिज्क में बरकत होगी और वो कभी गरीब और मोहताज ना होगा रोज़ाना बढ़ने वाले की रोज़ाना पढ़ने वाले की अल्लाह ताला दीन और दुनिया मुश्किल आने वाले हादसात तो और ख़तरात को दूर कर देंगे अगर सुरह मुज़म्मिल को पढ़ कर हाकिम के सामने पेश हों अपने अफ़ीसर के सामने पेश हों तो हाकिम आपका अफ़ीसर आपका सीनियर वो मेहरबान होगा रोज बाद नमाज इशाह ग्यारह मरतबा सूरह मुज़म्मिल बायदगी से पढ़ना फरागत दीनी और दोनी आवी के लिए मुजरब है सूरह मुज़म्मिल बराए फराखी रिस्क तरीका बाज मशाइ ने इस तरह भी मुरी किया है कि इस के बाद दो रकातों में इकतालीस मरतबा पढ़े इस तरह के रकात अव्वल में बादल फातह इक्कीस बार बदल नमाज जहर सात बार बाद नमाज असर आठ बार बदल नमाज मगरब नौ बार और बादल नमाज इशा ग्यारह बार सूरह मजमन पढ़े इन शह हर मुश्किल आसान होगी अगर अवलो आखिर द्रोशरीफ़ तीन बार और दरमियान में इकतालीस बार रोज़ाना सूर मजमन पढ़ा करें तो अल्लाह ताली अब दौलत से माला माल फरमा देंगे और मुसीबत से अमन में रहेगा एक बुजुर्ग ने लिखा है कि इकतालीस दिन तक इकतालीस बार या इकतालीस दिन तक इक्कीस बार और फिर जिंदगी भर के लिए ग्यारह मरतबा का मामूल बना लें अज़ नो चंदी जुमरत से करें गना नो तोगरी और कैशैश रिस्क के लिए नहाय मजरब है अब हम जो है मैं आपको अपने वजीफ़े की तरफ सुन मुजमर का अमर बहुत ही मजरब और बहुत ही ज़्यादा आजमूद अमर है जो लोग बहुत परेशान हैं और जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही जिनके मकसद पूरे नहीं हो रहे ये अमल आप ज़रूर करके देखें और मकसद का जायज़ होना बहुत ज़रूरी है अगर आपका मकसद जायज़ नहीं होगा तो वो मकसद पूरा नहीं होगा चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें तो इसलिए आपको बार बार कह रहा हूँ कि मकसद का जायज़ होना ज़रूरी है और ऐसा मकसद जिससे किसी को नुकसान पहुँचे तो वह मकसद पूरा नहीं होगा अल्लाह तबारक वाता हम सब के ऊपर आसानियाँ पैदा करें हर आने वाली आफात व बलियात हो परेशानियाँ बीमारियाँ तकलीफें सब दूर हों कोई हम चीज़ हमारे नज़दीक आए अल्लाह पाक हम सब के ऊपर करम करें दुआ के याद उठाए या रब तला या बार इला हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा बारे लाभ आप दिलों के राज बेहतर जानते हो बारे आप दिलों के राज बेहतर जानते हो हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर बार जो इस दुनिया फ़ानी से ममिन व ममनत मुसलमिन मुसलमत जितने भी बहन भाइयों के रिश्तेदार इस दुनिया फानी से चले गए हैं उन सब की मफ़रत अता फरमा और जो हयात है उनकी उम्र दराज कर उन्हें किसी का मोहताज न कर या अल्ला सोए अपनी ज़ात के किसी का मोहताज न कर या अल्ला हमारे परेशानी ख़त्म कर या अल्लाह जो बच्चे इम्तहान दे रहे हैं या जिन बच्चों ने इम्तहान देने हैं किसी भी किस्म का उनको कामयाबी अता फरमा या अल्लाह जिनके के घरों में बेटे बेटियां बैठी हैं उनके अच्छे नसीब खोल उनके अच्छे रिश्ते दे बारेला या बारेला बेटे बेटियों के घरों को आबाद रख बारेला हर आने वाली तकलीफें परेशानियां मुश्किलात सब खत्म कर बारेला हम सब के घरों पे जो भी इस वीडियो को सुन रहा है लाइक कर रहा है कमेंट्स कर रहा है शेयर कर रहा है या सुन रहे हैं जो भी बारेला है सब के लिए आसानियां पैदा कर बारेला हमें मांगने नहीं आता बिन मांग गया था बारेला आप बड़े गफूर रहीम हो करीम हो करम करने वालों हमारे ऊपर भी रहम कर करम कर बा हमारा ये वजीफ़ा अपनी बारगाह में मंजूर कर अगर कोई गलतियाँ कुतियाँ हो गई हों तो माफ़ कर बा अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज ना कर बा अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज ना कर बा हमारे लिए रहमत कर बा हमारी परेशानियाँ ख़त्म कर अल्लाह हम तब का हामीसर आमीन, आमीन दो सब एंटरटेनमेंट फाइव को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें शेयर करें शुक्रिया फिर साजिद शाह से